बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे बच्चों, क्या आप तैयार हैं एक जादुई दुनिया में दाखिल होने के लिए, जहां हम जानवरों की गरज, परिंदों की चहचहाहट और मजेदार फलों के राज जानेंगे। तो चलें खेलने और सीखने के शानदार सफर को शुरू करते हैं। एनिमल्स, जानवर, लायन, शेर, एलिफेंट, हाथी, एलिफेंट, हाथी, टाइगर, चीता, टाइगर, चीता, मंकी, बंदर, मंकी, डॉग, कुत्ता, डॉग, कैट, बिल्ली, कैट, बिल्ली, हॉर्स, घोड़ा, हॉर्स, घोड़ा, गोट, बकरी, गोट, डियर, हिरन। प्यारे बच्चों, शेर जंगल का बादशाह और बहुत बहादुर और ताकतवर होता है। एलिफेंट, हाथी, हाथी दुनिया का सबसे बड़ा और भारी जमीन पर चलने वाला जानवर है। टाइगर, चीता दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर है। मंकी, बंदर बहुत शरारती और होशियार जानवर है। डॉग, कुत्ता इंसान का वफादार दोस्त और मुहाफिज है। कैट, बिल्ली एक नर्म और प्यारा पालतू जानवर है। काऊ, गाय हमें दूध देती है और बहुत मुफीद जानवर है। हॉर्स, घोड़ा, घोड़ा तेज दौड़ने वाला और काम में मदद करने वाला जानवर है। गोट, बकरी पहाड़ी इलाकों में रहने वाली और घरों में पलने वाली एक आम जानवर है। हिरन, हिरन अपनी खूबसूरती और तेज दौड़ने की वजह से बहुत मशहूर है। बर्ड नेम्स, पीकॉक, मोर, स्पैरो चिड़िया, ईगल उकाब, पैरट तोता, कबूतर पिजन कबूतर, क्रो कौवा, डक बतख, वुडपेकर हुदहुद, वुडपेकर हुदहुद, स्वान हंस, स्वान हंस, मोर, मोर अपने खूबसूरत रंग और परों की वजह से मशहूर है। स्पैरो चिड़िया एक छोटा और प्यारा परिंदा है जो हर जगह नजर आता है। ईगल उकाब, उकाब बहुत ऊंची उड़ान भरने वाला और शिकार में माहिर परिंदा है। पैरट तोता
बोलने की नकल करने वाला ज़हीन और रंग बिरंगा परिंदा है। पिजन कबूतर मोहब्बत और अमन की अलामत के तौर पर जाना जाता है। कौवा कौवा एक चालाक और होशियार परिंदा है जो हर जगह पाया जाता है। डक बतख पानी में तैरने वाली एक प्यारी और मुफीद परिंदा है। वुडपेकर हुदहुद अपनी चोंच से दरख्तों में सुराख करने वाला खास परिंदा है। स्वान हंस अपनी सफेद रंगत और खूबसूरत अंदाज से मशहूर परिंदा है। फ्रूट नेम्स एप्पल, सेब, बनाना, केला, मैंगो, आम, ऑरेंज, माल्टा, ग्रेप्स, अंगूर, पाइनएप्पल, अनानास, पोमेग्रेनेट, अनार, स्ट्रॉबेरी, स्ट्रॉबेरी, पपाया, पपीता, गावा, अमरूद। वेजिटेबल नेम्स कैरेट, गाजर, पोटैटो, आलू, टमेटो, टमाटर, टमेटो, अनियन, प्याज, स्पाइनच, पालक, कॉलीफ्लावर, गोभी, पीस, मटर, एगप्लांट, बैंगन, गार्लिक, लहसुन। एक्शन वर्ड्स रन दौड़ना, ईट खाना, स्लीप सोना, रीड पढ़ना, राइट लिखना, जंप छलांग लगाना, स्पीक बोलना, वॉक चलना, सिंग गाना, लाफ हंसना। जी तो गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो। अगली वीडियो में मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अलविदा, अल्लाह हाफिज।